वेलकम बैक फ्रेंड्स। आज की इस वीडियो में व्हाट्सएप के ऊपर बात करने वाले हैं, व्हाट्सएप नोटिफिकेशन प्रॉब्लम के ऊपर। अगर आपको व्हाट्सएप पे कोई नोटिफिकेशन आता है, कोई मैसेज आता है, उसका साउंड नहीं आ पाता है, मैसेज का जो टून आना चाहिए तो वो टून नहीं बजता है, नोटिफिकेशन तो आ रहा है बट उसका टोन नहीं बज रहा है, तो इसका क्या मेनली प्रॉब्लम है इस वीडियो में 110% सोल्यूशन बताएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं अपने टाइम को वेस्ट किए हुए। दोस्तों, व्हाट्सएप नोटिफिकेशन प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सिंपल सा आपको व्हाट्सएप ओपन कर लेनी है। व्हाट्सएप ओपन करने के बाद आपको सिंपल सा राइट साइड कॉर्नर में ये जो 3 डॉट का ऑप्शन दिखता है, इजीली 3 डॉट पे क्लिक कीजिए। देन उसके बाद सेटिंग पे सिंपल सा क्लिक करके सेटिंग पे आ जाइए। जैसे आप सेटिंग पे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, आपको सेटिंग पे आने के बाद थोड़ा सा ऊपर करना है, स्क्रॉल अप कीजिए। देन आपको एक ऑप्शन दिखेगा यहाँ पे नोटिफिकेशन का, देख सकते हैं। सिंपल सा आपको नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। चैट के नीचे में दिखेगा, चैट के नीचे में जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपको कन्वर्सेशन टून दिखेगा एक, ये आपका हो सकता है कि ऑफ होगा या फिर ऑन होगा, तो एक बार ऑफ ऑन इसको आप कर लीजिएगा। अगर आपका पहले से ऑफ है तो उसको आप ऑन कर दीजिए। दूसरा काम क्या करना है दोस्तों, आपको राइट साइड में 3 डॉट का एक ऑप्शन दिखता है, इजीली इस 3 डॉट पे क्लिक करके यहाँ पे रीसेट नोटिफिकेशन सेटिंग पे क्लिक कीजिए। इससे क्या होगा कि जो भी छेड़छाड़ किए होंगे आप व्हाट्सएप के नोटिफिकेशन में, इसीलिए नोटिफिकेशन का मैसेज नहीं आ पाता, नोटिफिकेशन का साउंड नहीं आ पाता है। इजीली 3 डॉट पे क्लिक करके रीसेट कर दीजिए। रीसेट करने से जो भी छेड़छाड़ हुआ होगा वो ऑटोमेटिक से सही हो जाएंगे। दोस्तों, यहाँ पे एक और काम कर सकते हैं, एक नोटिफिकेशन टून का ऑप्शन दिखेगा, नोटिफिकेशन टून पे क्लिक करके आप टून सेट कर लीजिए, क्योंकि आपका कोई टून सेट नहीं रहता आपके फ़ोन से बाय डिफ़ॉल्ट। अगर आप इस जगह पे कोई सॉन्ग सेट करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं, क्योंकि सॉन्ग तो बहुत टाइम तक बजता है, बट 1-2 सेकंड का टून होते हैं दोस्तों, जो कि आपका फ़ोन में इनबिल्ट रहते हैं। आप कोई भी अपने हिसाब से टून सेट कर सकते हैं। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया। इस तरीके से आप प्रॉब्लम को सॉल्व आउट कर सकते हैं। आपका 110% नोटिफिकेशन का मैसेज का जो भी साउंड है वो आएंगे। वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर